हमने सुना है कि आपके पास जो चिकन गुपचुप ऐसे कुछ मिलता है एंड बहुत जन मुझे सजेस्ट किए कि यहाँ पर मिलता है एंड बरहमपुर में एक ही जगह पे मिलता है, तो उसको एक्सप्लोर करने के लिए हम यहाँ पर आए। तो उसके बारे में कुछ बोलो कि मतलब ये चिकन गुपचुप क्या है? चिकन गुपचुप जो चिकन जो दम बनाता है ना, जो चिकन अलग बना वो पूरा इसमें जो गाजर और प्याज और कैप्सिकम बीन्स इसमें मिला के बटर मिला के। Take Your Deals company offers you all kind of unique customized items at best price. Are you thinking to buy your own customized bed covers, t-shirts, bottles, mirrors and many more? Then Take Your Deal offers you a lot. What are you waiting for? Check out my description and place your orders. Hi everyone, this is your Branded Sai and welcome to my YouTube channel. It is Jaipur's Branded Sai. And before you watch this complete interesting vlog, please do subscribe my YouTube channel and even hit the bell icon. So guys, अभी तक तो हम लोग बरहमपुर में बहुत सारे फूड एपिसोड किए, जैसे कि बरहमपुर स्ट्रीट फूड एंड आई गेस 20 to 35 एपिसोड्स हमने कंप्लीट किया एंड हर एक एपिसोड में हर एक नया चीज़ हमने एक्सप्लोर किया एंड आज के इस वीडियो में भी हम कुछ नया एक्सप्लोर करेंगे रिलेटेड टू बरहमपुर स्ट्रीट फूड। सो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ क्योंकि आज की इस वीडियो में बहुत नया चीज़ एक समथिंग न्यू इज़ गोइंग टू बी एक्सप्लोर इन बरहमपुर, पर्टिकुलरली इन बरहमपुर स्ट्रीट फूड। सो चलो दोस्तों, आज के वीडियो शुरू कर। सो गाइस, अभी हम आकर पहुंचे सिद्धार्थ नगर मेडिकल बैंक कॉलोनी एंड इसका गूगल मैप लोकेशन आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड टू बी वेरी फ्रैंक, आज का वीडियो कुछ स्केड्यूल नहीं था, मेरा शूट लिस्ट में भी नहीं था, बिकॉज आज की जो वीडियो हम एक्सप्लोर करेंगे, जो आइटम एक्सप्लोर करेंगे, टोटली न्यू टू मी, टोटली न्यू टू बरहमपुर ऑल्सो एंड टू बी टोटली न्यू टू होल वर्ल्ड में भी। बहुत कम कंटेंट था, मैं जब सर्च किया इसके बारे में, इस जो चीज़ हम एक्सप्लोर करेंगे उसके बारे में आज सुबह ही एक सब्सक्राइबर कम यूट्यूबर श्रीनिवास जो कि मुझे मैसेज किए थे यूट्यूब में एंड इंस्टाग्राम में कि भाई ऐसे कुछ यूनिक चीज़ बरहमपुर में मिल रहा है, आज डेफिनेटली आप एक्सप्लोर करो बोल रहा था एंड उनके साथ ही मैं आज आया। वो मुझे लेकर आए, मेरा हॉस्टल आए, मुझे लिए एंड अभी यहाँ पर मेरा साथ है एंड उनको मैं आपको एट द एंड ऑफ द वीडियो मिलाऊंगा। तो अभी हम एक्सप्लोर करेंगे बरहमपुर का चिकन गुपचुप विच इज़ टोटली यूनिक एंड मुझे भी कुछ नहीं पता एंड टू बी वेरी फ्रैंक मैं कभी ट्राई भी नहीं किया। तो अभी अंदर जाएंगे और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाय सर। हाय। आपका नाम? देवेंद्र बेहरा। अच्छा, आप कितना साल से ये कर रहे हो? 10 साल हो गए। 10 साल से? हाँ। यही जगह पे? अच्छा, तो आपके पास क्या क्या सब आइटम है? आइटम चिकन रोल, चिकन पकौड़ा, चिकन चाउमीन और चिकन सूप और एग रोल, चिकन रोल, ये सब बनाते हैं। वो चिकन गुपचुप। अच्छा, टोटली मतलब फास्ट फूड आइटम्स, राइट? हाँ, फास्ट फूड। अच्छा, पूरा फास्ट फूड। यस। तो हमने सुना है कि आपके पास जो चिकन गुपचुप ऐसे कुछ मिलता है एंड बहुत जन मुझे सजेस्ट किए कि यहाँ पर मिलता है एंड बरहमपुर में एक ही जगह पे मिलता है, तो उसको एक्सप्लोर करने के लिए हम यहाँ पर आए। तो उसके बारे में कुछ बोलो कि मतलब ये चिकन गुपचुप क्या है? चिकन गुपचुप जो चिकन जो दम बनाता है ना, जो चिकन अलग बना वो पूरा इसमें जो गाजर और प्याज और कैप्सिकम बीन्स इसमें मिला के बटर मिला के उसको टाइम करना। अच्छा, तो आपका प्लस चिकन मतलब कब से कर रहे हैं चिकन गुपचुप? ये हो गया 1 महीना हो गया। अभी से स्टार्ट किया? अच्छा, तो न्यू ईयर स्टार्ट, पूरा न्यू। तो अभी वो ट्राई करके देखेंगे। तो अब सो गाइस, अभी हम ट्राई करके देखेंगे जो कि बरहमपुर का टोटली न्यू, टू बी टोटली न्यू टू मी ऑल्सो एंड आपको भी टोटली न्यू ही होगा, जो कि चिकन गुपचुप। तो अभी उसको देखते हैं कैसे बनाते हैं, उसके बाद उसको टेस्ट करके फिर देखते हैं और उसका कैसा लगता है आपको मैं बोलूँगा।
सो गाइस आप लोग देख सकते हो अभी जो फेमस चिकन गुपचुप रेडी है मेरे हाथ में एंड खाने से पहले उसको पूछ लेते हैं कैसे बनाए। सो अंकल इसमें क्या कैसे मिलाते हैं आप? इसमें चिकन डाला है इसमें और वो दम मसाला है वो जो गाजर प्याज ये सब मिला के। अच्छा गाजर प्याज सब मिलाकर एक कुछ बनाया है। ग्रेवी टाइप बनाया है हाँ, हाँ, हाँ। वो चिकन उसमें तो चिकन धनिया और पत्ता मेयोनीज। हाँ मेयोनीज कुछ डाले। इंडियन हाँ अच्छा अच्छा तो अभी इसको ट्राई करेंगे। ठीक है ट्राई कीजिए। गाइस अभी हम ये जो यूनिक चिकन गुपचुप जो है टेस्ट कर रहे हैं एंड टेस्ट करने से पहले आप लोग बता दूं मैं कभी भी टेस्ट नहीं किया एंड टू बी वेरी फ्रैंक आई एम वेरी मच एक्साइटेड उसका टेस्ट कैसे रहेगा जानने के लिए एंड टेस्ट करते हैं एंड टेस्ट करने से पहले भी कुछ नहीं बोल सकता कि देखते हैं कैसा है। तो जैसे कि उन्होंने बोले इसमें चिकन है और कुछ मिक्सर कुछ डाले सब कर उसको देखते हैं अभी। सही में बहुत अच्छा है। जितना मैं जानता हूँ दुनिया में तो गुपचुप का बहुत सारा फैंस है एंड एवरीवन लाइक्स गुपचुप पानीपुरी सबको पसंद है पर टेस्टिंग लाइक समथिंग लाइक दिस चिकन गुपचुप कुछ इज़ रियली यूनिक। सो गाइस इसका कॉस्ट है यहाँ पर 60 रुपीज़ जिसमें आपको 7 गुपचुप मिलेगा एंड जैसे कि मैं अभी 2 गुपचुप खा लिया बहुत ही टेस्टी था एंड इसमें क्या क्या डाले मैं आपसे फिर से बता दूं। यहाँ पर कुछ मसाला कुछ डाले चिकन दम बोलते हैं एंड चिकन पीस भी इसमें है रोस्टेड पीस उसका भी कुछ अलग फ्लेवर लग रहा है एंड प्याज और बहुत सारा पुदीना एंड यहाँ पर पानी भी दिए जो कि आई गेस पुदीना पानी एंड बहुत ही टेस्टी है गाइस क्योंकि जो पूरी प्लस चिकन मिलाकर खाने से उसका टेस्ट ही अलग रहता है। अरे गुपचुप पूरी रियली यूनिक।